तेरा बाप आया। Let's go! हेलो हेलो, आवाज आ रही है? कोई स्कोर दिख रही है ऊपर? Cover me! I need a weapon. बंदे बंदे आ रहे तेरे पे नीचे। ओ भाई, और बंदे बहुत लोग आ रखी रात गेम बना ले, डाल देना। ओम प्लस 8 मिल जाएंगे फिर सुविधे। है तो चार बंदे पूरे। I got supplies. चला लेफ्ट आ रहा है, रिवाइव दे रहा है उसको। आगे इस घर में Watch out! आ रहा है, पुश कर रहा है उसके अंदर। वाटर मतलब बना वाला स्विमिंग पूल से अंदर सेंटर में देख, वहाँ पे ओके है। मार खा, मैं भूल करता हूँ, कवर में जा रहा हूँ, बहुत बंदा है। जाना, मार के सारे मर जाएंगे वो। ये बोट मार रहा है, बोट ने मार दी बंदे को, जल्दी आ। यार तुम किस किस को नोक किया साले? हाँ बॉल पे दे एक डेड। ये गाड़ी आया था इधर से, मिल जाएगा।
ये ठीक है, भागा, ये बाइक लेके भागा। ऊपर क्या बंदा, ऊपर से किसी से मारेगा। भाई ग्रेनेड क्या है ऊपर? बट रखिया भाई, ये कौन सा M16 लेके आया? 140। भाई गन ही नहीं मिली थी अच्छे से। एमके इधर, एमके चाहिए तो उठा लो। यार M से ले रहा है क्या मैं लोग बता। अब अच्छी सी लूट है ब्रो। ये पड़ा अटैक मेरे पास है। अब मिला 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 मेरे को, मिला। छोड़ो। जो 4 बंदे थे यार, एक ही मैं कान मार लेता। ओ भाई पीछे कौन? यार यहाँ पे Watch out! छत पे चला जाएगा। फ्लैश बचाओ, रिवाइव देने गया। लेट कर दे एक मिनट पेड़ पे। मर गए भाई, ऑल डेड। सॉरी ब्रो, और गया था पर मार दिया तेरे को पूरा कर। ना कोई ना, क्या फर्क पड़ता। भाई इधर ग्रोजा है, लेना ले रहा है क्या? नहीं लेगा MK। चिकन ले दे चल।
भाई एक नंबर नॉक उधर यार तेरा श्राप है।